दोस्तों यहाँ पर एक मजेदार गेम चल रहा होता है। इस गेम में आपको कागज के ऊपर पानी से भरा गिलास को रख दिया जाएगा और आपको बिना कागज फटे आपको गिलास को अपने तक लाना होगा। अगर आपने ऐसा कर दिया तो सामने रखकर टेबल पर जितना पैसा है वह सब आप जीत लोगे। पहले इस गेम को ये दो लड़की खेलती है और काले कपड़े वाली लड़की इस गेम को जीत जाती है। फिर इस गेम को ये दो लड़की खेलती है और ये लड़की इस गेम को जीत जाती है। फिर ये दोनों लड़की इस गेम को खेलती है और ये लड़की जीत जाती है। फिर धीरे धीरे करके सभी लड़की खेलती और एक एक करके आपस में जीती है। लास्ट में ये लड़का और लड़की खेलती है और ये दोनों ही जीत जाते हैं।